या अला फलस्तीन नहनु अखूकुम फिद्दीन अल्लाहु यंसुरकुम اللهم انصر الاسلام والمسلمين اللهم انصر المسلمين في فلسطين اللهم دمر اعداء الدين اللهم دمر دمارهم وخرب ديارهم وشدد شملهم وفرق جمعهم وزلزل اقدامهم ويتم اطفالهم وبدل اهوالهم وخذهم اخذ عزيز مقتدر نحن جنودكم يا فلسطين نحن جلودكم في الاسلام نحن معكم فلسطين للعرب من الشرق الى الغرب من بحرها الى نهرها ومن شمالها الى جنوبها ويل للسهاجنة ويل للامريكان ويل للشهود والانتصار والفتح للمسلمين بفضل الله تعالى ومنه ہمارا مطالبہ ہے کہ اس یہودی سٹیٹ کو اس کے وزیر اعظم پر جنگی جرائم کا مقدمہ چلایا جائے آج کا فلسطینی چھوٹے چھوٹے بچے بوڑھے عورتیں جو بے خطر ہو کر بموں سے دھماکوں سے آگ سے ہر لحاظ سے بے خطر ہو کر وہاں پہرا دے رہے ہیں تو یہ ان کی خوش قسمتی ہے کہ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں اپنی فوج میں قبول فرمایا ہے تو جن عرب ملکوں نے یہود سے دوستی کی کیا ان کو قرآن کے لفظوں کا معنی نہیں آتا کہ ہمارے سکول کالجز یونیورسٹیز کے نصاب سے جہاد کی آیتیں نکالنا اسلامی ہیروز کے تذکرے نکالنا اور پھر یہ کہ اسلامی سچا دین ہے اس کو ہائی لائٹ کرنے پر جھگڑے ہو رہے ہیں امریکہ کہتا ہے کہ وہ سارے دین ہی سچے ہیں تم جب بچوں کو پکوا دیتے ہو کہ صرف اسلام سچا دین ہے تو یہیں سے وہ دہشت گرد بن جاتے ہیں وہ اور کسی کو قبول ہی نہیں کرتے لہذا تم پرائمری ہو مڈل ہو کالج جو کچھ ہو ہر نصاب میں یہ رکھو بسم اللہ الرحمن الرحیم رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہ قولی رضیت باللہ ربا وبالاسلام دینا وبمحمد صلی اللہ علیہ وسلم نبیا ورسولا اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر لبیک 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 یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام على خاتم النبیین سید الاولین والآخرین وعلى آلہ واصحابہ اجمعین اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم وَأَعِدُّوا لَهُمْ مَا اسْتَطَعْتُمْ مِنْ قُوَّةٍ صدق اللہ العظیم وصدق رسوله النبی الكریم الامین ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلیک واصحابک یا حبیب اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا خاتم النبیین وعلی آلیک واصحابک یا سیدی یا خاتم المعصومین مولا یصلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم
منزه عن شريك في محاسنه فجوهر الحسن فيه غير منقاسم محمد تاج رسل الله قاطبة محمد صادق الأقوال والكلم محمد ذكره روح لأنفسنا محمد شكره فرد على الأمم ربي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم الله تبارك وتعالى جل جلاله وعم نواله وتم برهانه وعظم شانه وجل ذكره وعز اسمه کی حمد و ثنا اور حضور سرور کائنات مفخر موجودات زینت بزم کائنات دستگیر جہاں غم گسار زمان سید سروران حامی بے کساں قائد المرسلین خاتم النبیین احمد مجتبی جناب محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وآلہ وآصحابہ وبارک وسلم کے دربار گوہر بار میں ہدیہ درود و سلام عرض کرنے کے بعد السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ رب ذوالجلال کے فضل اور توفیق سے رمضان المبارک گزرنے کے بعد امت مسلمہ کا کارواں اگلے رمضان کی منزل کی طرف رواں دواں ہے. رمضان المبارک کے اندر اس جامع مسجد جلالی رضوی کے اندر جمعۃ المبارک کی ادائیگی کا آغاز کیا گیا اور اسی سلسلہ میں بندہ ناچیز کو بھی آج کے جمعہ کے لحاظ سے دعوت دی گئی. میری دعا ہے خالق کائنات جل جلالہ اس جمعۃ المبارک کو اس مسجد کے اندر جو آغاز ہوا قیامت تک ہمیشہ تسلسل کے ساتھ جاری رکھنے کی اللہ توفیق عطا فرمائے اور اس مسجد کے بانیان جو دنیا سے جا چکے ہیں اللہ ان کے درجات کو بلند فرمائے اور جو حالت حیات میں ہیں رب ذوالجلال ان کو صحت و عافیت عطا فرمائے. جنید زمان حافظ الحدیث حضرت پیر سید محمد جلال الدین شاہ صاحب نقشبندی قادری قدس سرہ العزیز آپ نے تبلیغ دین کا جو سلسلہ بھکی شریف کے اندر شروع کیا اس کے اثرات اللہ کے فضل و کرم سے اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی نگاہ عنایت سے پوری دنیا پر مرتب ہوئے. ایک سلسلہ قرآن و سنت کی تدریس کا ہے جو کہ درس نظامی کی شکل میں کئی سالوں تک پڑھایا جاتا ہے. جمعہ کے روز عربی خطبہ سے پہلے اردو میں تقریر کا سلسلہ جو عجم میں شروع کیا گیا اس کا مقصد عوام کو حالات حاضرہ جس زمانے میں جمعہ پڑھا جا رہا ہے اس کے لحاظ سے قرآن و سنت سے عوام کی رہنمائی کرنا ہر 7 دن کے بعد ایک ریفریشر کورس کی طرح لوگوں کے شرعی مسائل کا حل بیان کرنا اور معاشرے کے اندر جو اندھیرا چھا رہا ہو اس اندھیرے کے مقابلے میں سویرے کا اہتمام کرنا یہ جمعۃ المبارک کے
खिताब का मकसद है। आज दुनिया के अंदर दीन इस्लाम के खिलाफ हमले बड़े शिद्दत इख्तियार कर चुके हैं और उसके बहुत से महाज हैं। यहूदो नसारा इस्लाम दुश्मन कुव्वतों में से शदीद तरीन दुश्मन हैं दीन इस्लाम के। वैसे तो जो भी दीन इस्लाम से बाहर है, हिंदू हों, सिख हों, पारसी हों, मजूसी हों, सब ही शैतानियत की कुव्वतों के आलाकार और ख़ुद शैतान हैं और इस्लाम के ख़िलाफ़ हर वक्त साजिशों में मसरूफ़ रहते हैं। लेकिन यहूदो नसारा ये इस्लाम की सबसे पुरानी अपोजिशन है, जो पहले दिन से इस्लाम के ख़िलाफ़ हैं और इस्लाम के ख़िलाफ़ साजिशों में सरफ़रिस्त हैं। और इस बुनियाद पर के उनके दीन को इस्लाम ने आकर कैंसिल किया, मनसूख किया, तो उन्हें ज़्यादा गुस्सा है कि इस दीन ने हमारे दीन को क्यों एक्सपायर किया। तो इस बुनियाद पर वो हज़रत मुहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के माज़ अल्लाह खाके बनाकर या कुरान मजीद जलाकर या फिर उम्मत मुस्लिमा पर मुख्तलिफ नज़रियाती या वैसे जिस्मानी हमले करके इस्लाम का रास्ता रोकना चाहते हैं। लेकिन अल्लाह का फरमान है, वल्लाहु मुतिम्मु नूरिहि वलौ करिहल काफिरून, कि अल्लाह तबारक व तआला अपने नूर को मुकम्मल करने वाला है और दुनिया की कोई ताकत इस्लाम का रास्ता नहीं रोक सकती। यहूदो नसारा में से फिर यहूद जो हैं, इनको कुरान मजीद बुरहान रशीद में नसारा के मुकाबले में भी ज़्यादा हमारा दुश्मन करार दिया गया और इनका शर मजीद ज़्यादा उम्मत मुस्लिमा और इस्लाम के ख़िलाफ़ हमेशा फैलता रहा। कुरान मजीद बुरहान रशीद में रब्बे ज़ुल जलाल ने दुरिबत अलैहिमुज़्ज़िल्ल वल्मस्कना फरमाकर इनकी शदीद मुज़म्मत की कि इन पर ज़िल्लत व रुसवाई मुसल्लत कर दी गई। ये जलील लोग हैं, ये मिस्कीन लोग हैं। खालिक़े कायनात जल्ला जलालुहु ने जब तौरात में यहूद से खिताब किया तो एक बार भी अल्लाह ने इनको या अय्युहल्लज़ीना आमनू कह के नहीं पुकारा। अहले तौरात को एक बार भी रब्बे ज़ुल जलाल ने या अय्युहल्लज़ीना आमनू नहीं कहा। और इधर कुरान मजीद बुरहान रशीद में खालिक़े कायनात जल्ला जलालुहु ने उम्मत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को 88 मरतबा या अय्युहल्लज़ीना आमनू कहा। हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रदी अल्लाह ताला अन्हु, आपने सबसे पहले इस फ़र्क को नोट किया तो आपने फरमाया कि जिस रब ने दुनिया में हमसे गुफ्तगू करते हुए, यानी जिस तरह के अब मसलन आप सुनते रहे रमज़ान में तकरीरें, या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियाम, ए ईमान वालों तुम पे रोज़ा फ़र्ज कर दिया गया। यानी रोज़ा एक मुश्किल काम है, लेकिन उससे पहले रब ने जो नाम लिया तो वो बड़ा प्यार से, ताकि अगला काम इनको आसान महसूस हो। ये नहीं कहा ए मिस्किनों, ए जलीलो तुम पे ये लाजिम कर दिया गया, बल्कि कहा ए मेरे नाम वालों, क्योंकि या अय्युहल्लज़ीना आमनू का मतलब है ए मोमिनीन, और मोमिन अल्लाह का नाम है। अल मुमिनुल मुहैमिनुल अज़ीज़ुल जब्बारुल मुतकब्बिर। तो ये शान है इस उम्मत की
कि इनको कोई हुक्म देते हुए इनकी कोई ड्यूटी लगाते वक्त अल्लाह ने काम बाद में बताया है, इनाम पहले दिया है। इतना बड़ा मर्तबा कि अपना नाम, हालांकि अल्लाह के मोमिन होने का और मतलब है, मोमिन के मोमिन होने का और मतलब है, लेकिन उसके नामों में से एक नाम तो जरूर है, अल मुमिनुल मुहैमिनुल अजीजुल जब्बारुल मुतकब्बिर। तो हजरत अब्दुल्लाह बिन अब्बास रदी अल्लाह ताला अन्हु कहने लगे, जिस रब ने दुनिया में हमें अपने नाम से पुकार के सारी कौमों में मुमताज कर दिया, उम्मीद है कि आखिरत में भी हमें सारी कौमों में मुमताज फरमाएगा। और उधर यहूद को रब्बे जुल जलाल ने जब तौरात में उनसे बात की कि तुझ पर ये फर्ज है, ये लाजिम है, तो वहां लफज क्या है, या अय्युहल मसाकीन, ए मिस्कीन लोगों, यानी उनको रब ने मिस्कीन कहकर उनसे गुफ्तगू की, उनके लिए दुनिया में भी मिस्कीनी है, जिल्लत है, रुसवाई है, और आखिरत में भी जिल्लत और रुसवाई है। और ये चूंकि उनके लिए अल्लाह की तरफ से कुरान के अंदर एक ऐलान है, इस बुनियाद पर वो हसद, बुहज और कीने की बुनियाद पर इस उम्मत के साथ अपनी दुश्मनी का शुरू से इजहार कर रहे हैं। और खालिक़े कायनात जल्ला जलालहू ने कुरान मजीद बुरहाने रशीद में उनके बारे में वो खबर दी है इस उम्मत को कि जिसके नतीजे में ये उम्मत, जिस तरह के आप तुमने देखा कि फलस्तीनी गैर मुसल्ला हैं, मिजाइलों का मुकाबला गुलेलों से कर रहे हैं और पत्थरों से टैंकों के मुकाबले में खड़े हैं, और इतना ज्यादा जो आलम कुफर यहूद के साथ है, इसके बावजूद वो अपने मौकिफ पे डटे हुए हैं। हजारों लोग शहादत पा गए मुख्तलिफ मवाके पर, मगर फिर भी उन्होंने कभी ये नहीं सोचा कि हम यहूदियों से सुलह कर लें और बैतुल मुकद्दस का कुछ हिस्सा उन्हें दे दें, कुछ खुद ले लें, बल्कि एक एक इंच के लिए वो अपनी जानों का नजराना पेश कर रहे हैं। ये कुव्वत और ये दलील और हुज्जत की बुनियाद पर उनका डट जाना, ये इस्लाम की हक्कानियत, कुरान की हक्कानियत और रसूल अकरम नूरे मुजस्सम शफी मुअज्जम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान की हक्कानियत है। कुरान मजीद बुरहान रशीद में सूराए बनी इसराइल के अंदर रब्बे जुल जलाल का ये फरमान है 15वें पारे में, और हर सदी हर साल उस फरमान की सदाकत हमारे सामने मौजूद है। इसराइल का लफ्ज अपने तौर पर कोई बुरा लफ्ज नहीं, इसराइल या बनी इसराइल औलाद याकूब अलैहिस्सलाम, यानी इसराइल का लुगवी माना है अब्दुल्ला और लकब है हजरत याकूब अलैहिस्सलाम का। तो इसको धोखे से एक मुल्क का नाम रखा यहूद ने, और आहिस्ता आहिस्ता मुसलमानों की जुबानों पे वही नाम पक्का हो गया, हालांकि असल यहूदी स्टेट का नाम है अल-कय्यानुस सहयून, लेकिन जिस तरह अब मस्जिद अक्सा के मुकाबले में जो कुब्बा सखरा है वो गोल्डन कलर का, वो ज्यादा राइज किया गया, वो भी मुकद्दस जगह है, मगर वो मस्जिद अक्सा नहीं, मस्जिद अक्सा के अंदर वो एक अलहदा जगह है, मगर असल मस्जिद अक्सा उसके ऊपर वो दूसरे कलर का गुंबद बना हुआ है। ये तशहीर भी उनकी उस ख्यानत की बुनियाद पर थी कि खुदा न खास्ता जो उनका मनसूबा है कि कहीं धमाकों से मस्जिद अक्सा को गिरा दिया जाए और फिर उसकी जगह
हैकल सुलेमानी तामीर किया जाए तो गिराकर हम कहेंगे वो मस्जिद अक्सा तो अपनी जगह मौजूद है, हमने तो गिराई नहीं। तो इस तरह नाम के अंदर भी उन्होंने अपने उस गासिबाना हिस्से का नाम इसराइल रखा और मुसलमानों की जुबानों पर इसराइल पकवाया। यानी आज अगर हम मुजम्मत करते हैं उनकी तो फिर भी जिंदा मुर्दाबाद कहने के लिए हमें इसराइल मुर्दाबाद कहना पड़ता है, और अलकायान सहयून मुर्दाबाद कहें तो किसी को पता ही नहीं चलेगा कि ये किसको मुर्दाबाद कह रहे हैं। तो हकीकत में इसराइल एक मुकद्दस नाम है, लेकिन उन्होंने एक गसब शुदा जमीन और एक एरिए पर इस नाम को इस्तेमाल कर रखा है। और ये जहन में रखना चाहिए कि हम जब इसकी मुजम्मत करते हुए इसराइल इसको कहते हैं तो ये महज उनका एक दावा है, हकीकत में वो इसराइल नहीं है। हकीकत में इसराइल अल्लाह के नबी हजरत याकूब अलैहिस्सलाम का लकब है और जिसका माना है अल्लाह का बंदा, और मुकद्दस अल्फाज हैं वो। तो कुरान मजीद में पूरी सूरत सूरह बनी इसराइल है, 15वें पारे में। तो खालिक कायनात जल्ला जलालहू ने क्योंकि इसके आगाज में सफरे मेराज का जिक्र है, तो इसी रकू के अंदर रब्बे जुल जलाल ने यहूद से खिताब किया, फरमाया असा रब्बुकुम अन यरहमकुम, करीब है कि तुम्हारा रब तुम पे रहम करे। यानी अगर तुम अपने करतूतों से बाज आ जाओ तो रब तुम पे रहम करे। वइन उद्तुम उद्ना, लेकिन याद रखो अगर तुमने इस इलाके में अपनी बुरी हरकतों की तरफ औद किया, यहां तुमने कब्जा किया, यहां तुमने शायर इस्लाम की बेहुर्मती की, तो रब्बे जुल जलाल ने साथ ये वादा किया ओदना, फरमा फिर हम भी अजाब का इयादा करेंगे। यानी पहले तुम पर अजाब आया फिर तुम्हें रिलीफ दिया गया, फरमा इसके बाद इन उद्तुम उद्ना, अगर तुम लौटे, तुमने हमारे हुक्म की नाफरमानी की, तुमने हमारे हुक्म की खिलाफवर्जी की, तो फिर अल्लाह ताला ने फरमाया छोड़ेंगे हम भी नहीं क्यामत तक के लिए उद्ना, हमारी तरफ से भी तुम पर अजाब आएगा। वो अजाब हम बंदों के हाथों से तो दिलवाए या हम बिजली या बारूद या किसी तरीके से तुम्हें जमीन में धंसाकर तुम्हें अजाब दें, लेकिन खालिक कायनात जल्ला जलालहू का ना बदलने वाले कुरान के अंदर ये चैलेंज है। और ये उम्मत मुस्लिमा के लिए सहारा है कि हम उस साइड में हैं कि जिस साइड में रब खुद फरमा रहा है इन उद्तुम उद्ना, यानी वो यहूद उद्तुम की तरफ है और उम्मत मुस्लिमा उद्ना की तरफ है कि खालिक कायनात ने फरमाया कि तुम अगर मेरे दीन से, मेरे आखिरी दीन इस्लाम से और हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी उम्मत से तुम बगावत करोगे, उन पर हमले करोगे उतना, तो अल्लाह फरमाते मेरी कुदरतों में कोई कमजोरी या कमी नहीं, हम नए सिरे से तुम पर जिल्लत और रुसवाई का अजाब मुसल्लत कर देंगे। दूसरी तरफ कुरान मजीद बुरहान रशीद में खलके कायनात जल्ला जलालहू का नामे पारे के अंदर यह फरमान है, रब्बे जुल जलाल सूरह आराफ के अंदर आयत नंबर 166 में फरमाता है, व इज तअज़्ज़ना रब्बू का, महबूब मेरे हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब फैसला किया तुम्हारे रब ने, आपके रब ने फैसला किया, पीछे जिक्र यहां भी यहूद का आ रहा है, लयबअसन्ना अलैहिम इला योमिल क़ियामा मैं यसूमुहुम सू अल अज़ाब इन रब्बका लसरीउल इक़ाब व इन्नहू लगफूरुर रहीम। तो खालिक कायनात जल्ला जलालहू ने इरशाद फरमाया कि ये रब फैसला कर चुका है, लयबअसन्ना अलैहिम, हिम से मुराद है यहूद,
कि अल्लाह मुसल्लत करेगा यहूद पर, किसको मुसल्लत करेगा और कब तक मुसल्लत करेगा। अल्लाह फरमाता है मैं यसूमहुम सू अल अज़ाब, अल्लाह यहूद पर उन्हें मुसल्लत करेगा जो इन यहूद को बदतरीन अजाब का जायका चिखाएं। मैं यसूमहुम सू अल अज़ाब, सिर्फ अजाब नहीं बदतरीन अजाब इन्हें दें यहूद को, अल्लाह उन लोगों को इन यहूद पे मुसल्लत करेगा। कब तक, कितनी सदियों तक? खालिक कायनात फरमाता इला यौमिल कियामा, क्यामत तक। तो इला यौमिल कियामा के अंदर ये 15वीं सदी भी है, यानी जब कुरान नाजिल हुआ उस कुरान के अंदर खालिक कायनात जल्ला जलालू ने एक खबर दी यहूद के खिलाफ, यानी बिला वजह वो दुश्मन नहीं कुरान के, या तो किस्मत भली होती तो कुरान को मान जाते तो फिर डबल ईमान मिलता उनको, डबल शान मिलती, मगर उन्होंने तकब्बुर किया, हसद किया कि नबूवत हमसे छिन क्यों गई, और उन्होंने रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दुश्मनी की। तो खालिके कायनात ने ताकीद के साथ लयबअसन, लाम भी ताकीद का है नून भी ताकीद का है, कि रब्बे जुल जलाल जरूर भी जरूर क़यामत तक ऐसी कुव्वत यहूद पर मुसल्लत करता रहेगा कि जो यहूद को नाकों चने चबवाएंगे, जो यहूद को जलीलो रुस्वा करके रखेंगे। और साथ ही खालिक कायनात जल्ला जलालहू ने यह फरमा दिया इन्ना रब्बका लसरीउल इकाब, कि अल्लाह बहुत जल्द अजाब देता है, यानी दुनिया में भी इनके लिए अजाब वो जल्द आने वाला, और आखिरत के अंदर भी इनके लिए फिर दायमी अजाब जो जहन्नम का है। तो इस आयत करीमा के अंदर जो फैसला है ये है कुव्वत नहत्ते फिलिस्तीनियों की। अगरचे इर्द गिर्द के रियासतों ने उन्हें सहारा नहीं दिया, और सबसे बढ़कर फरीजा था सऊदी अरब का, मगर वो तो यहूद से दोस्ती का हलफ उठा चुके। इस बुनियाद पर तकरीरें होने लगी वहां पर मिंबरों पे कि यहूद से दोस्ती कर ले तो कोई हर्ज नहीं। ये वजह थी कि बहुत से अरब मुल्कों ने यहूद को तस्लीम कर लिया और कुरान बस पुश डाल दिया। अल्लाह वाजे तौर पर इस कुरान में फरमा रहा है या अय्युहल्लज़ीना आमनु ला तत्तखिज़ुल यहूद वन नसारा औलिया बादुहुम औलिया उबा, ए ईमान वालों यहूद और नसारा को कभी भी दोस्त ना बनाओ, ये आपस में एक दूसरे के दोस्त हैं, तुम्हारे नहीं हो सकते। तो जिन अरब मुल्कों ने यहूद से दोस्ती की क्या उनको कुरान के लफ्जों का माना नहीं आता? यकीनन उनको आता है, उनकी जुबान में तो उतरा है, हमारी मादरी जुबान नहीं अरबी, उनकी तो मादरी जुबान है, मदर लैंग्वेज है, वो जानते हैं। तो फिर या तो या अय्युहल्लज़ीना आमनु में अपने आप को नहीं समझते कि खिताब ईमान वालों को है हमें नहीं है, जब खिताब वाजे है अल्लाह की तरफ से ईमान वालों को, तो ईमान कुरान पर बंदे का पूरा ही तब होता है जब ये भी माने बाकी चीजों के साथ कि हमारे लिए रब ने हराम किया है यहूद और नसारा के साथ दोस्ती को। अब कितने ममालिक में यहूद का आना जाना बिल्कुल फ्री हो गया, और पाकिस्तान का लिबरल टोला और नाम निहाद हुक्मरान उनकी राल भी टपक रही है कि अगर अरब मान गए हैं तो हमें क्या है, हम भी तस्लीम कर ले उनको, और फिर हम जैसे खतीबों को उलमा को कहते हैं तुम कोई बड़े आलिम हो, वो तो काबे में बैठे हैं, उनके कुरान तो वहां उतरा है, तो हम बबांगे दोहल कहते हैं कुरान वहां उतरा है, इसमें कोई शक नहीं, मगर जो उतरा है वो यही है
और इसके अंदर कथित तौर पर मौजूद है ला तत्तखिज़ुल यहूदा वन नसारा औलिया, के यहूदो नसारा को कभी दोस्त मत बनाओ। अब ये उस दोस्ती का नतीजा है कि मस्जिद अक्सा में तरावी के दौरान मुसलमानों पर हमला हुआ। ये उस दोस्ती का नतीजा है कि एक एक दिन में 50-50 तैयारे उस यहूदी स्टेट के गजा पर परवाजें करके बमबारी करते रहे, और इर्द गिर्द जो बैठे हुए मलंग हैं वो अपनी दोस्ती कहानीमून मना रहे हैं, और उन्हें खबर नहीं कि उन पर जिम्मेदारी क्या आयद हो रही है और अल्लाह ने किन लोगों की तहसीन की है कुरान मजीद बुरहान रशीद में कि जो डट जाएंगे यहूद के खिलाफ अपनी हुज्जत दलील और बुरहान की रोशनी में। और फिर रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनकी निशानदेही की है हदीस के अंदर। अब देखो कुरान के बाद ये हदीस मुसनद अबी याला के अंदर ये हदीस मौजूद है जिसमें हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो 14 साल पहले आज की खबर दी थी इस जमाने की और क्यामत तक की वो मौजूद है। मुसनद अबी याला की जिल्द नंबर 5 है। इस जिल्द नंबर 5 के अंदर हदीस नंबर 6386 है और सफा नंबर 459 है। सरकार फरमाते हैं ला तज़ालु ताइफ़तुम मिन उम्मती, फरमा हमेशा हमेशा ला तज़ालु इसाबा, इसाबा कहते हैं जमात को, ग्रोह को, एक लश्कर और एक फौज को। फरमाया हमेशा मेरी उम्मत में से एक ग्रोह एक फौज युकातिलूना अला अबवाब बैतिल मुकद्दस, क्यामत तक की कोई सदी या कोई साल ऐसा नहीं गुजरेगा जब बैतुल मुकद्दस के दरवाजों पर मस्जिद अक्सा के दरवाजों पर और उसके इर्द गिर्द माहौला जो एरिया है यानी फलस्तीन उस पर क्यामत तक के लिए कोई ऐसा जमाना नहीं होगा कि जो जमाना तो हो और मेरे गुलाम बैतुल मुकद्दस पर पहरा ना दे रहे हों और मेरे गुलाम बैतुल मुकद्दस के दरवाजों पे खड़े होकर जिहाद ना कर रहे हों। फरमाया क्यामत आ जाएगी मेरे गुलाम बैतुल मुकद्दस का सौदा नहीं होने देंगे, जाने दे देंगे नस्ल दर नस्ल मगर बैतुल मुकद्दस से दस्तबरदार नहीं होंगे। तो आज का फलस्तीनी छोटे छोटे बच्चे बूढ़े औरतें जो बेखतर होकर बमों से धमाकों से आग से हर लिहाज से बेखतर होकर वहां पहरा दे रहे हैं तो ये उनकी खुशकिस्मती है कि मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें अपनी फौज में कबूल फरमाया है और ये उनके बरहक होने की दलील है। इससे पता चला कि जो हाकिमाने वक्त यहूदो नसारा की गोद में बैठे हैं वो पसंद नहीं अल्लाह को, वो फुटकारे हुए हैं, और ये जो नहत्ते होकर भी वहां पर ईंटों के साथ पत्थरों के साथ छोटे छोटे रोड़े लेकर बादल के साथ लड़ रहे हैं जिहाद कर रहे हैं, सरकार ने इनको उस वक्त देख लिया था और फरमाया क्यामत तक मेरी उम्मत का एक लश्कर बैतुल मुकद्दस और उसके इर्द गिर्द इलाकों पे हक की अजानें देता रहेगा। साथ ये इरशाद फरमाया ला यदुर्रहुम ला यदुर्रहुम खिजलान मन खजलहुम ला यदुर्रहुम, उन्हें दुश्मनों की दुश्मनी नुकसान नहीं पहुंचा सकेगी। खिजलान का मतलब होता रुसवाई। ला यदुर्रहुम खिजलान मन खजलहुम, कुफर जितना भी इकट्ठा होके आ गया उनको दुश्मनों की दुश्मनी कभी रुसवाई नहीं दे सकती।
ظاہرین علی الحق الی ان تقوم الساعه, قیامت آ جائے گی لیکن یہ کبھی بھی حق کا پرچم نہیں چھوڑیں گے اور حق کا جھنڈا بلند کر کے رکھیں گے. ادھر قرآن سے دو آیات میں نے پڑھی, ان میں اتنا جو اللہ کا فرمان ہے اتنا ہم لوٹیں گے, ہم بدلہ لیں گے, ہم ان کو ماریں گے. تو رب ذوالجلال نے دست قدرت کی نیابت فلسطینیوں کو دی, یا جو بھی امت مسلمہ کا مجاہد وہاں جا کر جہاد کرے, کہ اس کے لڑنے کو رب نے اپنے عمل سے تعبیر کیا اور پھر فرمایا لَيَبْعَثَنَّ عَلَيْهِمْ, اللہ ان پر مسلط کرے گا, مَنْ يُسُومُهُمْ سُوَ الْعَذَابِ, جو انہیں لَيَبْعَثَنَّ عَلَيْهِمْ إِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ مَنْ يُسُومُهُمْ سُوَ الْعَذَابِ. تو اس بنیاد پر دو آیات اور یہ حدیث, احادیث بھی متعدد ہیں, یہ ہے اصل قوت ان مسلمانوں کی, اور یہی قوت ہے ہر علاقے میں زندہ رہنے والے مسلمان کی. اور اس میں میں تھوڑی سی اس کی وضاحت بھی کرنا چاہتا ہوں, چونکہ ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک دوسرا فرمان ہے پوری دنیا کے لحاظ سے, اس میں یہ ہے کہ لَن يَزَالَ أَمْرُ أُمَّتِي مُسْتَقِيمًا, قیامت تک کے لیے میری امت کا ایک گروہ سیدھا رہے گا, مستقیم رہے گا, یعنی صراط مستقیم پہ رہے گا. لَا يَدُرُّهُمْ مَنْ خَذَلَهُمْ, ان کو کوئی نقصان نہیں پہنچا سکے گا. اب اس پر ہزاروں محققین کا ایک ہی جواب ہے کہ لا یدرہم کے لفظ سچے ہیں, لن یدرہم جن احادیث میں ہے یہ لفظ سچے ہیں, اور پھر ادھر کئی ہزار شہید ہو گئے, کئی دس ہزار شہید ہو گئے, کئی اتنے زخمی ہو گئے. تو مطلب کیا ہے, ادھر حدیث کہتی ہے ان کا کوئی بگاڑ کچھ نہیں سکتا, قیامت تک کے لیے میری امت کی ایک جماعت ایسی ہے حق پر قائم رہے گی, دنیا کی دشمن قوتیں ان کا کچھ بگاڑ نہیں سکتی. اور دوسری طرف ہر صدی میں کتنے لوگ شہید ہوئے, اور وہ تو آغاز میں ہی یزید کے مقابلے میں سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ شہید ہو گئے. تو لَن یَدُرَّهُمْ یا لَا یَدُرَّهُمْ کا مطلب کیا ہے؟ تو سب نے کہا ضرر یہ نہیں کہ جسم زخمی ہو جائے, اس مقام پر ضرر یہ نہیں کہ جان نکل جائے, ضرر یہ نہیں کہ شہادت ہو جائے, ضرر یہ ہے کہ وہ جماعت باطل کو مان کے ان کے ساتھ مل جائے, ورنہ حق پر جان نکل جائے. تو دین اس کو شکست نہیں کہتا, امام حسین کی شہادت کو فتح کہتا ہے. اور قیامت تک کے لیے جو اس رستے میں ہیں اگرچہ وہ شہید ہو جائیں, یہ سرکار فرماتے ہیں کوئی نقصان نہیں, کیونکہ یہ تو عارضی زندگی ہے, اصل مسئلہ تو دائمی کا ہے. اگر وہ گھاٹے میں جائے تو پھر نقصان ہے کہ جو مشکلات آنے پر باطل کے ساتھ مل جائے, جو مشکلات آنے پر چڑھتے سورج کو کا پجاری بن جائے, جو مشکلات آنے پر ہاتھ میں وقت کی ہاں میں ہاں ملانا شروع کر دے, اس کو نقصان پہنچا. فرمایا قیامت تک کے لیے حق پرست دلیل حجت اور برہان کی روشنی میں کبھی مغلوب نہیں ہوں گے. ہزاروں ٹینک توپیں میزائل ان کی دلیل کو سرنگو نہیں کر سکیں گے, وہ موت کے منہ میں کھڑے ہو کر بھی حق کی اذانیں دیتے رہیں گے. اس بنیاد پر, ورنہ اگر یہ ویسے ظاہری طور پر ہوتا تو پھر تو آزمائش ہی نہ ہو سکتی, دنیا تو امتحان کا مقام ہے. اگر اللہ جنت سامنے کر دیتا تو پھر کون تھا جو جنت کے لیے کوشش نہ کرتا,
और अगर जहन्नम रब सामने दिखा देता तो फिर कौन था जो उससे बचने की कोशिश ना करता। अरे एक तनूरी में आग हो, उसमें कोई कहे कि तू इसमें दाखिल हो जा तो कहते मैं क्यों दाखिल हूं, आग बढ़े तो पीछे पीछे हटता है। तो जहन्नम देखकर कौन था जो जहन्नमियों वाले काम करता। रब ने जहन्नम को भी छुपा के रखा है और जन्नत को भी छुपा के रखा है और कहा है ईमान बिल गैब रखो, देखे बगैर मानू कि जन्नत कैसी अच्छी है, देखे बगैर मानू कि जहन्नम का अजाब कितना तेज है। अब आजमाइश है, अब इम्तिहान है। अगर हक वालों को कभी कोई नुकसान ही ना पहुंचता, जख्मी ना होते, शहादत ही ना होती तो फिर तो सारे की हक वालों के साथ आ मिलता कि दूसरी तरफ क्या जाना है, दुनियावी सारे मफादात को यहां मिल रहे हैं, इधर ही हम आ जाते हैं। तो खालिक कायनात जल्ला जलालहू ने वो आजमाइश रखी इस दुनिया के अंदर और उस आजमाइश में जाहिरी तौर पर तो नुकसान आ जाता है लेकिन जो हक का साथ देता है वो दुनिया से कभी मिट नहीं सकता, उसके दुश्मन हमेशा के लिए मिट जाते हैं। कुरान मजीद बुरहान रशीद में रब्बे जुल जलाल फरमाता है इसी मफहूम को समझाने के लिए, अल्लाह के हां अल्लाह के खजानों में कोई कमी नहीं, अगर अल्लाह सारे लोगों के घर सोने के दे दे, सीढ़ियां उनकी सोने की हों सारे ईमान वालों की, तो रब में क्या कमी है। अल्लाह ने तो कुन कहना था तो सारी जमीन सोना उसका हुक्म मानता है, फौरन जमीन में हर तरफ मकानात बन जाते सोने के, या उधर कुफार के लिहाज से रब चाहता तो उनके बन जाते। जिस तरह के दुनियावी तौर पर अल्लाह ताला ने ये आजमाइश रखी है, फलम मा नसू मा ज़ुक्किरू बिही फतहना अलैहिम अबवाब कुल्ली शै, फरमा जब कुछ लोग हमारा पढ़ाया हुआ सबक भूल गए तो हमने उनके लिए हर शय के दरवाजे खोल दिए, हालांकि सबक भूले हैं। तो अल्लाह की तरफ से जो कुछ मिलता है कभी तो इसलिए कि बंदा नेक बड़ा है और कभी इसलिए कि बंदा बुरा बड़ा है, वरना सिर्फ पैसे को देख के अगर हक का फैसला करना होता तो फिर हक का फैसला कौन कर सकता था। खालिक कायनात जल्ला जलालहू कुरान मजीद बुरहान रशीद के 25वें पारे में इरशाद फरमाता है वरफाना बादहुम फौका बादिन दराजात, हमने बाज को बाज के ऊपर दर्जा दिया यानी रिज़्क में, कोई कोई ऐसा है बमुश्किल हजार उसके पास है, किसी के पास अरब खरब मौजूद है, ऐसा क्यों किया। अल्लाह ताला फरमाता है लियत्तखिज़ा बादहुम बादन सुखरिया, ये इसलिए किया कि आपस में माहौल में मिलजुल के रह सकें। अगर सारे ही करोड़पति हों तो फिर चारा कौन काटे किसी का, किसी के कपड़े कौन धोए, फिर कोई किसी के लिहाज से कोई बात बर्दाश्त कैसे करे। अब करोड़पति को हाजत है कि उसके जानवरों को कोई चारा डाले और उस मजदूर को हाजत है कि उसको कोई जिंदगी गुजारने के लिए पैसे दे, ये आपस में एसोसिएशन कायनात की बनी हुई है। अल्लाह फरमाता वरना मैं सबको ही करोड़पति बना देता मगर ये हिकमत है, और साथ वलौला अन यकून الناس امتا واحدا لجعلنا لمن يكفر بالرحمن لبيوتهم سقفا من فضة ومعارج عليها يظهرون, अगर ये बात ना होती कि सारे लोग एक ही जमात बन जाए, एक जमात फर्क ही कोई नहीं मोमिन काफिर का, सारे एक बन जाए तो अल्लाह ताला फरमाता मैं तो काफिरों के घर सोने के बना देता, लिबयूतहिम सुकुफम मिन फिद्दा व मारिज, उनके घरों की छतें मैं चांदी की बनाता।
तो क्यों नहीं बनाई? हर काफिर के घर की छत चांदी की बनी हो तो पीछे फिर मोमिन तो कोई बड़ी किस्मत वाला ही रह जाएगा। कहेंगे कि देखो कुफर करें तो छत सोने की बन जाती है, चांदी की बन जाती है। तो इस बुनियाद पर ये शुरू से आजमाइश आ रही है और आज उस आजमाइश के लिहाज से अल्लाह का फजल है 15वीं सदी में भी वहां फलस्तीन की हदीस के मुताबिक आले हक मौजूद हैं और क्यामत तक के लिए रूए जमीन पर आले हक मौजूद हैं और आले हक के लिए खालके कायनात जिल्ला जलालहू ने जहां नमाज रोजा हज जकात ये निसाब रखा है वहां एक दूसरा निसाब भी मौजूद है। तवज्जो से सुनना, इस कुरान के अंदर हमारी हर पॉलिसी का जिक्र है। रब्बे जुल जलाल ये इरशाद फरमाता है वाईदू लहुम मस्ततातुम मिन कुवा, तैयार करके रखो तुम काफिरों के लिए जितनी भी कुव्वत तुम तैयार कर सकते हो उनके लिए तैयारी मुकम्मल करके रखो कुफार के मुकाबले के लिए। आज हमें सबक पढ़ाया जाता है मोहब्बत सबके लिए, नफरत किसी से नहीं। तो दीन तो कहता है वल यजदू फीकुम गिल्दा, काफिर तुम्हें देखें तो उन्हें पता लगे कि इस मोमिन को हम पे गुस्सा बड़ा है, यानी वो तुम्हारे अंदर सख्ती महसूस करें कि इन्हें कोई बहुत ज्यादा वर्म और गुस्सा और गजब है, बच के रहें इनसे के करीब ना हो। ये पॉलिसी रब्बे जुल जलाल कुरान मजीद बुरहान रशीद में अता कर रहा है। ये तो अलहदा बात है कि जब कोई जिम्मी उम्मत मुस्लिमा के मुल्क में रह रहा है तो जिम्मी के हुकूक हैं, मगर जिम्मी के हुकूक में यह है उस पर जुल्म ना करो, लेकिन यह मतलब नहीं कि उसे जलील भी ना करो। जलील और जुल्म हजरत उमर रदी अल्लाह ताला अन्हो, आपने जब फतह किया बैतुल मुकद्दस को और मुख्तलिफ इलाके जो क्रिश्चियन के थे उनको, तो आपने तकरीबन 36 के करीब शरायत रखी उन लोगों के लिए कि जिन्होंने कलमा तो इस्लाम का नहीं पढ़ा था मगर उन्होंने कहा हम तुम्हारा हुक्म हुकूमत मानेंगे, हमें रहने दो। तो हजरत उमर रदी अल्लाह ताला अन्हु ने कहा कि तुम जब चलोगे रस्ते पे तो गली के दरमियान में नहीं चल सकते, तुम्हें गली के एक कोने पे तंग जगह से गुजरना पड़ेगा। और रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया कि जब तुम गली में चल रहे हो और उसी गली में कोई काफिर भी है फत्तर रूह हो इला अदिया के ही, उसे कंधा मार के उसको तंग जगह की तरफ करो, उसका हक नहीं मुसलमानों के शहर में गलियों के सेंटर में चले, क्योंकि ये इज्जत तब मिलेगी जब कलमा इस्लाम पड़ेगा। ये हमारा दीन है। दूसरी तरफ फरमाया जो जिम्मी है उसका माल उसकी जान उसके लिहाज से कोई उस पर जुल्म ना करे, पर जिसने जुल्म किया हमारे आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया मैं क़यामत के दिन उस जिम्मी की वकील बन जाऊंगा, मैं उसकी तरफ से झगड़ा करूंगा कि इसका हक क्यों मारा गया। तो हजरत अब्दुल्लाह बिन उमर रदी अल्लाह ताला अन्हो, आपने जब इस तरह अमलन किया तो किसी ने कहा कि जिम्मी था दरमियान में चल लेता तो क्या हर्ज था, तो कहने लगे रब ने हमें इन पर जुल्म करने से रोका है मगर इन्हें जलील करने से नहीं रोका, जलील करने का हुक्म दिया है और वो हुक्म इसलिए है कि अगर इस्लामी सल्तनत में काफिरों को यूं ही इज्जत दी जाए जैसे मुसलमानों की है तो फिर उनके दिल में कलमा पढ़ने का ख्याल ही नहीं आएगा, फिर तो उनका कुफर पक्का हो जाएगा कि ठीक है हम काफिर हैं फिर भी हमारी कुर्सी बराबर में है, हम काफिर हैं फिर भी हमारी उतनी इज्जत है। इस्लाम कहता है उन्हें जलील करो,
ताकि उन्हें ये ख्याल आए कि इज्जत उसे मिलेगी जो दीन इस्लाम को कबूल करेगा। आज बिल्कुल इसके बरक्स हो रहा है। जो बिलादे इस्लामिया हैं काफिर मुल्कों में, तो वैसे ही वो मुसल्लत है मुसलमानों पर, और जो मुसलमानों के मुल्क हैं सरे फरिस्त जो कलमे की बेस पे बना है पाकिस्तान, तो यहां पर यानी वो जो बजाहिर उनको अकलियात कहा जाता है हुकूक के नाम पर, उन्हें वो कुछ दिया गया, वो फैसिलिटीज कादियानियों को और यहूदो नसारा को, कि जिसकी बुनियाद पर यानी आज मुसलमान पाकिस्तान के अंदर मजलूम है, और जो अकलियात हैं उनको नवाब बनाकर मुसलमानों पे मुसल्लत कर दिया गया। हजरत उमर रदी अल्लाह ताला अन्हो, आपने जब मफ्तूहा इलाके में कुछ घरों का जायजा लिया, तो जो क्रिश्चियन थे उनके घरों में बच्चों का आपने इम्तिहान लिया, बच्चों से पूछा तौहीद रिसालत के लिहाज से, तो बच्चे भी वही बोल रहे थे जो बड़े बोल रहे थे कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह का बेटा कह रहे थे। तो आपने उन सारे बड़ों का जिम्मा कैंसिल कर दिया, कहा हम तुम्हें इस मुल्क में नहीं रहने देंगे, दफा हो जाओ, यहां से निकल जाओ। उन्होंने कहा हमने क्या खिलाफ वर्जी की है? आपने फरमाया खिलाफ वर्जी ये की है कि तुम्हारे साथ तय था कि तुम अपना दीन किसी को पढ़ा नहीं सकते, तो अगर तुम नहीं पढ़ाते तो ये तुम्हारे बच्चे तुम्हारी वाली बातें क्यों कर रहे हैं? पता चला तुम इस्लामी सल्तनत के अंदर अपने घरों में अपने काफिराना अकीदे अपने बच्चों को पढ़ाते हो, तुमने हमसे फ्रॉड किया, तुमने हमसे धोखा किया, तुम्हारे बच्चों को तो इस्लाम की बातें आनी चाहिए थी, लिहाजा जिम्मा कैंसिल हो गया, उनको निकाला गया। और आज सूरत हाल यह है कि मुसलमान बच्चों को यूनिवर्सिटियों में कॉलेजों में बिलखुसूस क्रिश्चियन प्रोफेसर बुलाकर लेक्चर दिलवाए जाते हैं, और ये फर्क खत्म किया जा रहा है इस्लाम और गैर इस्लाम का। और यहां तक बात आन पहुंची है कि हमारे स्कूल कॉलेज यूनिवर्सिटीज के निसाब से जिहाद की आयतें निकालना, इस्लामी हीरोज के तज़किरे निकालना, और फिर ये के इस्लामी सच्चा दीन है इसको हाईलाइट करने पर झगड़े हो रहे हैं। अमेरिका कहता है कहो सारे दीन ही सच्चे हैं, तुम जब बच्चों को पकवा देते हो कि सिर्फ इस्लाम सच्चा दीन है तो यहीं से वो दहशतगर्द बन जाते हैं, वो और किसी को कबूल ही नहीं करते। लिहाजा तुम प्राइमरी हो, मिडल हो, हाई हो, वो कॉलेज जो कुछ हो, हर निसाब में ये रखो कि हर मजहब सच्चा है, खा वो यहूदी हो, नसरानी हो, सिख हो, हिंदू हो, ताकि सब मिलजुल के रहे। तो मेरे भाइयों, अमेरिका तब खुश है कि जब कहें हर मजहब सच्चा है, और कुरान ये कहता है कि इन्नत दीन इंद अल्लाह इस्लाम, सिर्फ इस्लाम सच्चा है, सिर्फ वरदीतु लकुम इस्लाम दीना। रब फरमाता मैंने पसंद किया तुम्हारे लिए है क़यामत तक के मुसलमानों, लकुम में हम 15वीं सदी वाले भी हैं, रब फरमाता कुरान में मैंने तुम्हारे लिए इस्लाम को बहसीयत दीन पसंद किया। अब एक तरफ अल्लाह है, दूसरी तरफ अमेरिका है, बर्तानिया है, और कयाने सहयून वो इसराइल है, और इसके साथ इटली, फ्रांस, जर्मनी, ये सारे इस्लाम दुश्मन मिलकर और अपने एजेंट उन्होंने मुसल्लत किए हुए हैं इस्लामी मुल्कों के अंदर, और टकराव कुरान से हो रहा है। आज ये फैसला तो ये हमारे सादा सादा बुजुर्ग, इनसे पूछो कि किसका किसको राजी करना है। अल्लाह कहता है कि सिर्फ इस्लाम दीने पर हक है, अमेरिका कहता है, यूरोपीय यूनियन कहती है कि सब दीने पर हक है, कादियानी भी सच्चे हैं माज़ अल्लाह, यहूदी भी सच्चे हैं। तो मुझे बताओ
हमने साथ किसका देना है? सारे बोलो, क्योंकि फरिश्ते जुमा के इज्तिमा के हर हर बंदे का हर लफ्ज नोट करते हैं। हदीस शरीफ में है क़यामत तक के दिन के अंदर कि जब जुमे का दिन होता है तो जिस तरह लगती है ना ड्यूटियां पुलिस वालों की, फला मस्जिद के सामने खड़े हो जाओ, बिला तशबीह व तमसील अल्लाह की तरफ से ड्यूटियां होती हैं फरिश्तों की कि हर मस्जिद के दरवाजे पर जाकर खड़े हो जाओ। यक्तुबून अल अव्वल फल अव्वल, उनकी ड्यूटी लिखो सबसे पहले जुमा पढ़ने कौन आया था। यानी ये नहीं कि जब अरबी खुतबा शुरू हुआ तो सब आना शुरू हो जाए। यक्तुबून अल अव्वल फल अव्वल, कौन सबसे पहले आया, कौन दूसरे नंबर पे आया, तीसरे पे कौन आया। ये क्यों लिखते हैं कि जो पहले नंबर पे आया उसको ऊंट जबा करने का सवाब मिलेगा, जो दूसरे पे आया उसको गाय, जो तीसरे पे उसको बकरी, यहां तक कि मुर्गी और मुर्गी के अंडे तक बात पहुंची। ये इनाम है हर जुमे के लिहाज से। और हदीस में है कि इज़ा खरज अल इमाम, जब खतीब तकरीर शुरू कर दे तवाबु सुहुफ, फरिश्ते रजिस्टर बंद कर देते हैं कि जिनके नंबर लिखने थे लिख लिए, अब बाकी सब बराबर हैं। क्यों करते हैं? कि हमने तकरीर सुननी है। खतीब की तकरीर सुनना पहले ड्यूटी है, आने वालों का नाम तरतीब से लिखना, और जब खतीब तकरीर शुरू करे तो इतनी वैल्यू है शरीयत में खतीब की तकरीर की कि फरिश्तों को हुक्म है रजिस्टर लपेट दो, बस किसी का नाम ना लिखो। और अब खतीब को भी सोचना है कि उसने क्या बयान करना है, क्योंकि फरिश्ते भी सुनने बैठे हैं, वो भी नोट कर रहे हैं। सिर्फ एजेंसियों वाले नहीं लिख रहे, फरिश्ते भी लिख रहे हैं, अल्लाह खुद जानता है। लेकिन लिखवाता फरिश्तों से है कि अदालत में गवाही जाकर क्यामत के दिन फरिश्तों ने देनी है। तो आज जो फरिश्ते आए हुए हैं वो मेरी गवाही भी लिखें और तुम्हारी गवाही भी लिखें कि सिर्फ इस्लामी दीने पर हक है। दीने पर हक क्या है? दीने पर हक क्या है? दीने पर हक क्या है? इस्लाम। और इस इस्लाम के लिए हमें हुक्म है लियुज़हिरा उलद्दीन कुल्ली, कि इसको हर दीन पे गालिब करना है, हर दीन पर गालिब करना है। तो जिन पर गालिब करना हो उनसे जफियां नहीं डाली जाती, क्योंकि अगर वो मान गए तो फिर तो डबल ईमान उनका, अहले किताब का। और अगर नहीं मानते तो हमें हुक्म है कि उन्हें मनवाओ, नहीं मानते तो उन्हें डंडे के नीचे रखो। ये नहीं कि अपने दीन को मखलूब कर लें। इस्लाम में सिर्फ इस्लाम को कबूल करना ही फर्ज नहीं, इस्लाम को गालिब करना भी फर्ज है। और ये फर्ज सहाबा ने तो उस वक्त भी निभाया जब उनके घरों में कोई भड़ोला गंदम का भरा हुआ नहीं होता था, उनको सिर्फ हफ्ते में दो चार खजूरें खाने को मिलती थी, उनके पास सूट दो भी नहीं होते थे, छह छह महीने एक धोती बांध के कमीज और चादर के बगैर गुजारा करते थे, मगर दीन इस्लाम के लिए निकल के जाके रूम की सल्तनत का तख्त उल्टा कर देते थे। यानी ये नहीं कहते थे रब पहले हमें खाने के लिए तो काफी दे दे, पीछे बच्चे क्या खाएंगे, रब पहले पहनने के लिए हमें जूते तो दे दे। सिहाबा वो जंग का नाम ही पड़ गया कि सिहाबा के पास जो जूते थे सब टूट गए पत्थरों में, और फिर पांव सारे इतने जख्मी हुए कि सिहाबा कांटों के साथ अपने पांव की सिलाई करती रहे, लेकिन फिर भी हाय हाय करके पीछे नहीं हटे, कुफर की कमर तोड़ के वापस आए हैं। तो आज तो अल्लाह का दिया हुआ है ही बहुत कुछ। तो इस बुनियाद पर ये हमारी आवाज है आले फलस्तीन के लिए, या आला फलस्तीन नहनु अखूकुम
الدين الله ينصركم اللهم انصر الاسلام والمسلمين اللهم انصر المسلمين في فلسطين اللهم دمر اعداء الدين اللهم دمر دمارهم وخرب ديارهم وشد شملهم وفرق جمعهم وزلزل اقدامهم ويتم اطفالهم وبدل اهوالهم وخذهم اخذ عزيز مقتدر نحن جنودكم يا اهل فلسطين نحن جنودكم في الاسلام نحن معكم فلسطين للعرب من الشرق الى الغرب من بحرها الى نهرها ومن شمالها الى جنوبها ويل للسهاجنة ويل للامريكان ويل للجهود والانتصار والفتح للمسلمين بفضل الله تعالى ومن نهي هم وہی کلمہ پڑھنے والے ہیں اے فلسطین والوں جو کلمہ تم پڑھ رہے ہو عارضی طور پر جنگ بندی ہو گئی مگر مسئلہ فلسطین اس وقت تک ہے جب تک کہ یہود کو بیت المقدس سے نکال نہیں دیا جاتا اس وقت تک مسئلہ فلسطین ہے اب اسرائیل یہودی سٹیٹ اتنے مسلمانوں کو شہید کر کے اب جنگ بندی کا اعلان کر کے وہ مارتے ملیا میٹ کر کے خون بہا کے پر اسی پر ہی مٹی ڈال دینا چاہتا ہے ہمارا آج جو پورے ملک میں تحریک لبیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور تحریک صراط مستقیم اور باقی تنظیمات کی طرف سے جو تضامن اور اظہار یکجہتی کے لیے آج ہم جمعہ اور اس کی ریلیوں کا انعقاد کر رہے ہیں ہمارا مطالبہ ہے کہ اس یہودی سٹیٹ کو اس کے وزیر اعظم پر جنگی جرائم کا مقدمہ چلایا جائے اور اس یہودی سٹیٹ کے پنجوں سے مسجد اقصی کو آزاد کروایا جائے اور جس قدر بھی انہوں نے دہشت گردی کی ہے او آئی سی یو این او کے اندر ان کو ایک ٹیررسٹ سٹیٹ کے طور پر ان کا اندراج کیا جائے اور یہ قضیہ سرکار کے فرمان کے مطابق ظاہرین علی الحق الی ان تقوم الساعة کہ جب تک اسلام ہر طرف غالب نہیں آ جاتا اللہ کے فضل سے اہل حق اپنا سفر جاری رکھیں گے انشاءاللہ ان کا مقصد ہے کہ مسجد اقصی کو گرا کر معاذ اللہ دجال کی سٹیٹ بنائی جائے چونکہ دجال جن جن جگہوں کے لحاظ سے اپنی علامتیں بتا چکا ہے جس کا ذکر حدیث میں ہے ہم اس پر پورا ایک پروگرام کر چکے ہیں وہ سب فلسطین میں ہیں تو دجال کو فلسطین بیت المقدس کے باب لط کے پاس حضرت عیسیٰ علیہ السلام قتل کریں گے اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے ساتھ جو فوج ہوگی وہ غلامان رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی فوج ہوگی اور یہود اس وقت دجال کے ساتھی ہوں گے یہ اس وقت تک جنگ جانے والی ہے اور جو اس وقت بھی ساتھ دیں گے ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے انی لعارف اسماہم و اسماء آبائہم و الوان خیولہم فرمایا میری امت کے جو مجاہد ساتھ دیں گے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا قرب قیامت میں سرکار فرماتے ہیں میں ان مجاہدوں کے نام جانتا ہوں و اسماء آبائہم میں ان کے آباؤ اجداد کا نام بھی جانتا ہوں وَأَلْوَانَ خُيُولِهِمْ میں تو ان کے گھوڑوں کے رنگ بھی جانتا ہوں تو اس بنیاد پر تاجدار ختم نبوت حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کا
मुसलसल आपकी निगाह है उम्मत के हालात पर और पहले से रहनुमाई फरमा चुके हैं। उस रहनुमाई में क्यामत तक के लिए उम्मत ने अपना सफर तय करना है। सबसे कीमती चीज ईमान है और ईमान पर रोजाना इम्तिहान है, और ये थोड़ी सी बात पर इसका शीशा टूट जाता है, और थोड़ी सी बात पर एक लफ्ज बोलने से बंदा फिसल के जहन्नम में जा पड़ता है। तो अपनी ईमान की हिफाजत करते हुए आगे बढ़ना है, और हमें यकीन है 100% से ज्यादा यकीन है कि वो वक्त जरूर आएगा कि जब हर पक्के कच्चे घर पर इस्लाम का झंडा लहराएगा। ये सरकार का फरमान है सही मुस्लिम में, फरमाया हर पहाड़ बोलेगा, पहाड़ हालांकि उसकी जुबान नहीं होती लेकिन वक्त आने पर मुसलमानों के लिए यहूद की जासूसी करके पहाड़ बोलेगा। जब वो जंग जारी होगी जिसके तमहीदी मुकदमात अब मौजूद हैं, क्या कहेगा पहाड़, या मुस्लिम हाजा यहूदी वराई फक्तुल हो, ए मुसलमान तू बंदूक लेके ढूंढता फिर रहा है यहूदी कहां गया, छुप गए हैं छुप गए हैं, एक तो मेरे पीछे छुपा हुआ है, आ इसको कत्ल कर दे। ये सियासिता की हदीस है कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं पत्थर पत्थर बोलेगा और साथ फरमा दरख्त कहेंगे या मुस्लिम ताल हाजा यहूदी वराई फक्तल हो, है मुसलमान ये मेरे पीछे यहूदी छुपा हुआ है, आ इसको कत्ल कर दे। तो इन जो मुसलमानों का इतना बड़ा नेटवर्क है तो इनका मुकाबला कौन कर सकता है, हर हर दरख्त हर हर पत्थर। मगर वो तब बोलेंगे जब मुसलमान आप तो अपनी जगह पे खड़ा होगा, अगर मुसलमान यहूद से और नसारा से दोस्ती करके बैठा हो तो फिर पत्थरों को बोलने की क्या जरूरत है, फिर दरख्तों को बोलने की क्या जरूरत है। तो इस बुनियाद पर रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो इतना ऑर्गेनाइज किया अपनी उम्मत को यहूद और नसारा के मुकाबले में। जिस वक्त गजवाए रूम हुआ था, गजवाए रूम यहूद और नसारा के खिलाफ, तो हजरत उम्मे खल्लाद रदियल्लाहु ताला अन्हा का बेटा शहीद हो गया, सरकार मदीना मुनवरा में मौजूद थे। ये सुनने अबी दाऊद में हदीस शरीफ है, उम्मे खल्लाद आ गईं, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बेटे का दीदार भी आखिरी बार नहीं कर सकी, दूर रूम की सल्तनत में लड़ता लड़ता शहीद हो गया, तो मेरे बेटे को फिर क्या मिलेगा। माओ को आखिर हसरतें कई होती हैं, शिकवा शिकायत नहीं थी लेकिन अपने आप को खुश करना चाहती थी कि मेरा बेटा जान उसकी निकल गई, क्या खत्म हो गया किस्सा, क्या मिट गया या उसे कुछ मिला है। तो मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमा इन्ना लिबने के अजरा शहीदैन, तेरे बेटे को रब ने दो शहीदों का सवाब दे दिया है, सिंगल शहीद नहीं हुआ, तेरा बेटा तो डबल शहीद हुआ, डबल शहादत। सहाबिया खुश बड़ी हुई लेकिन फिर सवाल किया, और आज उस सवाल का जवाब हम ना दे पाते जो उसने सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछ लिया। उसने कहा या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बंदे की एक ही जान होती है और जान निकलने से शहादत मिलती है, तो मेरे बेटे की जान एक थी तो शहादतें दो कैसे बन गई, दो शहीदों का सवाब क्यों मिला। तो मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया लियन्नहु कातलहु अहलुल किताब, क्या मेरे सहाबिया ये जो मुजाहिद होता है गाजी हो या शहीद, इसका अल्लाह के दरबार में जो मर्तबा बनता है वो मुकाबिल और मुखालिफ के लिहाज से बनता है। अगर ये सिंगल काफिर के मुकाबले में लड़ता जान दे दे तो सिंगल शहीद होता है, अगर डबल काफिरों के मुकाबले में लड़ता हुआ शहीद हो तो डबल शहीद होता है। कहा मक्का के मुशरिक है सिंगल काफिर और
किताब है डबल काफिर। तो तेरा बेटा मक्का के मुशरिकों के मुकाबले में लड़ता शहीद नहीं हुआ, यहूदो नसारा के मुकाबले में लड़ता शहीद हुआ है। इस बुनियाद पर रब ने तेरे बेटे को डबल शहादत का सवाब दे दिया है। ये मसला बड़ा समझने वाला है। यानी आज एक आजमाइश है कि हमारे जो लोग वेस्ट में यूरोप में चले जाते हैं, शरीयत को तो यह भी पसंद नहीं था कोई एक घंटा किसी दूसरे दारुल कुफर में जाके बैठे, और फिर जिसने तबलीग करने के लिए जाना है उसके लिए फिर बड़ी शरायत है कि वो फायर ब्रिगेड का अमला आग बुझाने के लिए जाता है, हर एक तो उनकी वर्दी और उनके आलात उसके पास नहीं होते, क्योंकि जिस इमारत से जिंदा लोगों को निकाल रहा है वो भी इंसान तो है, मगर वो आग का ईंधन बनने वाले थे, ये बुझाने गया है, दोनों में फर्क होता है। अब वहां के लिहाज से पूरा दीन का फलसफा आज बदल दिया गया है। यानी वहां रहने वाले लोग बहुत घट हैं कि जिनका अकीदा सही रह गया हो इस्लाम के बारे में, जिन को पूछना इस्लाम के लिहाज से कि ये फिर कैसे है, और जो नहीं पूछते वहां से तहरीए बेदीन गुमराह लिबरल और मुनकरे इस्लाम बनकर आ जाते हैं, और फिर इधर आके झगड़ते रहते हैं लोगों से, फिर ये तुम क्यों करते हो, ये तुम क्यों करते हो, हालांकि खुद देखते नहीं कि अब एक बंदा चला गया हो सिनेमा घर में और फिर कहे मुफ्ती साहब जरा मुझे ये बताओ कि मेरे कानों में गानों की आवाज आती है, ये कैसे मैं रोक सकता हूं। तो गाने नहीं सुनने थे तो सिनेमा घर गया क्यों, फिल्में नहीं देखनी थी तो उधर जाने का मतलब क्या था, खुद आग लगा के अपने बदन को, तो फिर कहते तो हाय मैं जल रहा हूं, मैं जल क्यों रहा हूं, वजह क्या है। तो ये जो यहूद और नसारा है जिनके पास पैसा भी है और जाहिरी अस्करी पावर भी है, फिर यहूद के पास मजीद ज्यादा है कि उन्होंने क्रिश्चियन जो इनको भी काबू किया हुआ है, ये हैं डबल काफिर, डबल कि इन्होंने हमारे नबी अलैहिस्सलाम का कलमा नहीं पढ़ा, और हमारे नबी अलैहिस्सलाम का कलमा ना पढ़ के अपने नबी के भी बागी बन गए, क्योंकि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम तो फरमा गए थे कि जब हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाएंगे तो मैंने उनका कलमा पढ़ना है, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम फरमा गए थे कि हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तुमने कलमा पढ़ना है, जिन्होंने पढ़ा, बुखारी में है सरकार फरमाते हैं उनका डबल ईमान है, आमना बि नबीही वामना बि मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपने नबी को भी माना था फिर मुझे भी मान गया, और जिन्होंने नहीं पढ़ा वो डबल काफिर हैं, और उनकी सोहबत से उनके साए से उनके असरात से बचना इतना लाजिम है कि डबल काफिर से जितना बचना लाजिम है। लेकिन आज अनपढ़ बेखबर दीन से लोग उनके पास जाकर यारियां दोस्तियां बना के और उनकी बातें सुन सुन के और कुरान ना पढ़ के दीन ना पढ़ के बिलाखर अपना अंदर काला कर लेते हैं। शरीयत मुतहरा के अंदर रिज्क का हुसूल इसको दलील नहीं बनाया गया कहीं दारुल कुफर में जाने का कि चूंकि रिज्क नहीं मिल रहा था यहां तो हम वहां चले गए हैं लिहाजा इस्लाम छुट्टी दे दे, इस्लाम छुट्टी नहीं देता। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कलमा पढ़ा एक सहाबी ने जिनका नाम हजरत जरीर रदी अल्लाह तआला अन्हु है, कलमा पढ़ा सियासिता में हदीस शरीफ है, पूछा मैंने क्या क्या करना है, सरकार ने फरमाया बैत करो, तुमने नमाज पढ़नी है, ये बैत हो रही है, तुमने रोजा रखना है, चौथे नंबर पर फरमाया वह फिराकल मुशरिकीन, तुम जिस एरिया में रहते हो अब तुमने वहां रहायश नहीं रखनी, चूंकि वहां इर्द गिर्द मुशरिकों के घर हैं और तू कलमा गो है, या तो फिर अपना सिक्का जमा वहां पे
और अगर नहीं जमा सकता तो फिर जब तक तू वहां से निकल के नहीं आएगा ना तेरी नमाज कबूल होगी ना तेरा रोजा कबूल होगा। ये बाकायदा बैत है इस्लाम में। और आज कौन है इस दीन की इस जिहत को सामने लाने वाला और इस पे फिर डट जाने वाला? अब वो बना रहे हैं खाके हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के। और वहां रहने वाले लोग हमसे मसला पूछते हैं कि हमारी आंखों के सामने हमारे नबी अलैहिस्सलाम की तोहीन हो तो हमसे बर्दाश्त भी नहीं होती, हम कुछ कर भी नहीं सकते, हमारा क्या बनेगा? तो उधर जिस वक्त हम असल इस्लाम यहां पेश करते हैं उनको उधर वहां दबाया जाता है कि पिछलों को समझाओ वो बगावत कर रहे हैं हमसे, वो हमारे खिलाफ जंग कर रहे हैं, उनको समझाओ। अब जो वहां गए हैं उनका बेड़ा तो डूबा, उनके जरिए पीछे पूरी उम्मत को अगवा किया जा रहा है। और रही सही कसर ये तहरुल कादरी जैसे लोगों ने निकाल दी है जिन्होंने वहां यहूदो नसारा की गोद में बैठकर बाकायदा उनको बिलीवर कह के मुसलमान करार दे दिया है, जिन्हें नबी अलैहिस्सलाम ने डबल काफिर कहा था। ये आजमाइश इस वक्त सरे फरिश्त है। अल्लाह फरमाता है वकायिम मिन दाबा ला तहमिलु रिज़्क़हा अल्लाहु यरज़ुक़ुहा। एक मेरे कलमा पढ़ के दारुल कुफर में जाकर बैठ जाने वाले, मैं तुझे दिखा रहा हूं कितने जानवर हैं कि जिनकी सैलरी लगी हुई है, कितने जानवर हैं जिनका बैंक बैलेंस है, कितने जानवर हैं जिन्होंने बोरियां रिजक की भर के अपने कंधों पे रखी हुई हैं। अल्लाह फरमाता है किसी एक ने भी रखी नहीं। फरमाया जो रब उन्हें देता है तुम्हें क्यों नहीं देगा? तुम ये भूंडी दलील बना के कि यहां गुजारा नहीं हो रहा था हम वहां चले गए। कुरान कहता है वो तो अशरफुल मखलूकात भी नहीं, उन चौपायों को रब भूखा नहीं रहने देता तो अपने बंदों को कैसे रहने देगा? तो इस बुनियाद पर आज गुजारा उम्मत मुस्लिमा का बिलाखिर, आज किसी को असर हो या ना हो, बिलाखिर तब होगा जब अमेरिका से राहें जुदा होंगी, बर्तानिया से राहें जुदा होंगी, यूरोपीय यूनियन से राहें जुदा होंगी। उनका मुंह सीधा जहन्नम की तरफ है, हमारा सीधा जन्नत की तरफ है। हम उनके साथ मिल के रह नहीं सकते। तौहीने नबी करना उनका आईन है। वो कहते हैं देयर इज फ्रीडम ऑफ स्पीच, ये आजादी का इजहार है। वो कहते हैं हम अपने नबी को गाली दे देते हैं, तुम्हारे को क्यों ना दे माज अल्लाह। कहते हैं जो अगर तुमने रहना है तो हमारे जैसा दीन रखो, तो अगर उन जैसा है तो फिर वैसे ही जन्म है। और फिर वहां सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिस वक्त हिजरत का हुक्म दिया था मक्का मुकरमा से कि जिस जिसने कलमा पढ़ा है निकल जाओ यहां से, जो अभी पीछे रहेगा मैं नाराज हूं, तो हिकमत क्या थी कि अगर जंग हो गई तो मुशरिकीन ने मक्का हमारे कलमा गो लोगों को आगे रखेंगे, उन्हें ढाल बनाएंगे कि मुसलमान तीर चलाए तो इन्हें लगे और हम इनके जरिए बचे। खाकम बदहन आज अगर वेस्ट अकड़ जाता है ऐलानिया तौर पर कि मैं तौहीन करूंगा, तुम रोकते हो तो रोक लो, और जंग काफिर और मुस्लिम की शुरू हो जाती है तो लाखों लोग जो वहां बैठे हुए हैं वो उनको ढाल बनाएंगे कि पहले मुसलमानों इनको मारो। सरकार तो पांच बंदे भी नहीं रहने देना चाहते थे कुफार के कंट्रोल में, और आज लाखों वहां जाके बैठ गए और आगे जंग दीन इस्लाम की, कुफर और हक, बातिल और इस्लाम, ये आपस में आमने सामने की बात हो गई है। तुम में से कोई मां बाप की तोहीन बर्दाश्त नहीं कर सकता, तो जब किसी के सामने उसके नबी अलैहिस्सलाम की तोहीन एलानिया चौकों में की जा रही हो तो फिर यही है कि शहादत कबूल करे, और तो जिंदा रहने का कोई हक नहीं। तो इस बुनियाद पर इस लेवल से उम्मत को सोचकर अपनी सफ़ें सीधी करनी पड़ेंगी। यही बैतुल मुकद्दस की आजादी और यही कश्मीर की आजादी
और यही उम्मत मुस्लिमा का अपने पांव पे खड़ा होना है। यही उम्मत मुस्लिमा से तकाजा है खैरुल उम्मत होने के लिहाज से, क्योंकि जब कोई बंदा अगर खुदा न खास्ता दीन बदलता है तो यहां क्या होता है। अब्दुल रहमान नामी बंदा तालिबान के जमाने में अफगानिस्तान के अंदर वो क्रिश्चियन वाला, उसको गोद में बिठा के पहुंचा दिया गया सिक्योरिटी में, किसे कोई कुछ ना कहे। हमारे मुल्क के कितने ऐसे मनहूस नहंजार हैं। अब जिसने दीन बदला, अमेरिका कहता है बंदे की चॉइस है वो कपड़े गर्म पहने या सर्द पहने, बंदे की चॉइस है वो कलर रेड ले या वो व्हाइट ले, कहते ये दीन चॉइस है बंदे की, वो मुसलमान रहे या क्रिश्चियन बन जाए, ये उसके नजदीक आईन है जिसको वो पूरी दुनिया पे न्यू वर्ल्ड ऑर्डर की शक्ल में नाफिज करना चाहता है और कर रहा है। और इसके मुकाबले में सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, सरकार क्या फरमाते हैं, रमम बदल दीनन फक्तलू हो, कि जिसने इस्लाम छोड़ के कोई दूसरा दीन अपनाया, मैं मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सरकार फरमाते हैं मेरा हुक्म है कि तुम उसको कत्ल कर दो। यानी तीन दिन दिए जाएंगे कि तौबा करे, अगर उसने तौहीन नहीं की, तीन दिन दिए जाएंगे और उसके बाद तो उसको कत्ल किया जाए। अब इस्लाम कहता है कत्ल किया जाए, अमेरिका कहता है उसे हीरो बनाया जाए, इस्लाम कहता है वो मुजरिम है, जमीन पे जिंदा रहने का हकदार नहीं, यहूद नसारा कहते हैं वो हीरो है, क्योंकि मजहबी आजादी है जो मजहब बंदा रखे। अब बताओ ये आग पानी इकट्ठा कैसे रह सके, या दीन छोड़ना पड़ेगा या उन्हें छोड़ना पड़ेगा। इस बुनियाद पर पलट कर अपने दीन मजहब इस्लाम इसके साथ वफा करने का अहद करें। अल्लाह ताला हम सब का हामी व नासिर हो। वा आखिरु दावा या अनिल हम्दुलिल्लाही रब्बिल आलमीन।